الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور دیگر حاضرین کرام اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہر قسم کی تعریف اور توصیف ہر طرح کی حمد و ثنا اور میری اور آپ سبھی حضرات اور ہم تمام ہی مسلمانوں کی ہر انسان کی ہر طرح کی عبادتوں کی اکیلی اور تنہا مستحق ذات ہے جس کی بندگی کے لیے ہم اور آپ کو پیدا کیا گیا جس کی بندگی کے لیے ہی ہم اور آپ اپنے آپ کو مسلمان کہلواتے ہیں اور جس کی بندگی ہی کی خاطر اس دنیا کے اندر ایک آزاد زندگی جینے کے بجائے شریعت کے قوانین کے پابند رہ کر ہم اور آپ زندگی گزارتے ہیں درود و سلام ہو نبی آخر الزمان محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے بھیجے ہوئے پیغمبر آخری نبی و آخری رسول ہیں اسلامی تعلیمات کا آئینہ ہیں اسلامی تعلیمات کا عملی پیکر ہیں امت کے لیے قیامت تک آنے والے سبھی انسانوں کے لیے اپنی زندگی کے سبھی معاملات سبھی مسائل اور سبھی ابواب میں ایک مثال ہیں نمونہ ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کی سب سے سچی اور پکی مثال اللہ تعالیٰ نے آپ کو بنا کر دنیا میں بھیجا ہے حاضرین جمعہ
इस मस्जिद में गुज़िश्ता जो खुतबा मैंने आपके सामने दिया था, उसमें मैंने आप हजरात के सामने एक बड़ा ही अहम उनवान शुरू किया था, जिसका एक पहलू मैंने सिर्फ आपके सामने रखा, और वो उनवान था कि हमारे अकाइद का हम पर असर क्या है। जो अकीदा हम रखते हैं, जो हमारा ईमान है, दिल से जिन बातों का यकीन हम और आप रखते हैं, इन बातों का असर हमारी और आपकी जिंदगी में क्या होना चाहिए और क्या है, कहां कमी है, इस पर मैंने बात शुरू की थी। गुज़िश्ता खुतबे में इबादतों में अकीदे का असर कैसा हो सकता है और कैसा होना चाहिए, इस पर मैंने बात की थी। और आज इसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए मैं आप हजरात के सामने कुरान सुन्नत की वह तालीमात रखना चाहता हूं जो मुझको और आपको सिखलाती बतलाती हैं कि अगर हम और आप एक सच्चे अकीदे के हामिल लोग हैं तो हमारा किरदार भी बिल्कुल साफ और एकदम सच्चा किरदार होना चाहिए। अगर इस्लामी अकीदा एक मिसाली अकीदा है तो मेरा और आपका अखलाक, मेरे और आपके आदात व अतवार, ये भी बिल्कुल मिसाली होने चाहिए। इस्लामी शरीयत की सबसे बड़ी खूबी यह है कि यह इंसान के जाहिर को भी सुधारती है, ये इंसान के बातिन को भी सुधारती है, और उसके साथ साथ ये कि दोनों में मुताबकत को बाकी रखती है। इस्लाम की नजर में यह निफाक है कि आदमी दिल से ईमान न लाकर जबान से ईमान का इजहार करे, और इस्लाम की नजर में यह ईमान की कमजोरी है कि आदमी दिल से तो माने लेकिन उसके मानने का दर्जा वो ना हो कि उसका असर उसके अमाल में नजर आता हो। आज अगर हम और आप एक अच्छे और सच्चे अकीदे के हामिल हैं तो इसका मतलब ये हुआ कि हमारा और आपका किरदार भी उतना ही ज्यादा मिसाली होना चाहिए। जिस तरह हमने बात की कि इबादतों में हमारा बड़ा ऊंचा दर्जा होना चाहिए और इबादतों से रिश्ता बतलाएगा कि हमारा अल्लाह से रिश्ता कैसा है, आज ये हकीकत भी हम और आप समझ लें कि इस्लाम एक ऐसा दीन है, एक ऐसी शरीयत है जो सिर्फ चंद बातों को जबान से तस्लीम कर लेने का नाम नहीं, या कुछ बातों का ईमान यकीन एतकाद रख लेने का नाम नहीं। इस्लाम हम और आपको ये बतलाता है कि याद रखो, जो ईमान जो अकीदा तुम्हें दिया जा रहा है, ये तुम्हारे अंदर बसने के बाद, तुम्हारे दिलों में जगह पाने के बाद, इसके असरात, इसके समरात, इसके फवाइद, ये तुम्हारी अपनी अमली जिंदगी में जाहिर होने चाहिए। और जब अमली जिंदगी की हम बात करते हैं तो अखलाक का एक वसी मैदान है। इनमें से कुछ बातें हैं जिनका ताल्लुक मुआमलात से है। एक इंसान दूसरे के साथ जो मुआमलात करता है, चाहे वो अपना हो कि पराया हो, रिश्तेदार हो कि कोई अजनबी हो, पड़ोसी हो कि कभी कभार मिलने वाला हो, वो मालिक हो कि आका हो, वो मालिक हो कि उसके पास मातहत काम करने वाला हो, कोई भी है दुनिया वालों के साथ, इस्लाम तो ये कहता है कि आप एक जानवर के साथ भी मामला करते हैं, वहां भी आपके इस ईमान और अकीदे का असर नजर आना चाहिए। यह मुआमलात का बाब है। आज मैं आप हजरात के सामने सिर्फ अखलाक के उस पहलू पे बात करूंगा जो इंसान की अपनी जात और शख्सियत से मुताल्लिक। इस्लामी शरीयत मुझको और आपको यह बताती है कि याद रखो, अगर तुम्हारा अकीदा एक काफिर, एक गैर मुस्लिम, एक ईसाई, एक हिंदू या किसी भी मजहब के मानने वाले के मुकाबले में सच्चा और अच्छा है तो फिर तुम्हारे अखलाक भी इन तमाम लोगों से ज्यादा अच्छे होने चाहिए। इसलिए कि इस्लाम ऐसा कोई पैगाम तो नहीं देता कि आप सिर्फ इल्जाम में जीते रहें, इस दावे में जीते रहें कि मैं सच्चा, मैं पक्का, मैं अच्छा, और आपका मेरा किरदार नफी करता रहे। लोग कहें मुआमला करो तो काफिर के साथ करो, आदात व अतवार काफिर वाले अच्छे हैं। आज दुनिया वाले ये कहते हैं मुसलमानों के रहन सहन सही नहीं। पाकी सफाई की बात कर लें, आज आप बताएं क्या पाकी सफाई में हमारी मिसाल दी जाती है या दी जा सकती है? क्यों नहीं दी जा रही है, क्यों नहीं दी जा सकती? जब इस्लाम सबसे पाकीजा अकीदा मुझको और आपको देता है, सबसे अच्छी तालीमात मुझको और आपको देता है, हमारे अखलाक पर उसका असर होना चाहिए, हमारी अपनी शख्सियत पर उसका असर होना चाहिए, हमारी और आपकी जिंदगी में उसके असरात देखने को मिलने चाहिए। इंसानी अखलाक में अमानतदारी है, सच बोलना है, दूसरों का भला चाहना है, मेहमान नवाजी है, कितने अखलाक हैं। ये सारे अखलाक एक एक अखलाक को लेकर हम अपना जायजा लें, खुद का लें, अपने घर बार का जायजा लें, अपने घर का, अपने खानदान कबीले का जायजा लें।
اپنی بستی محلے کے مسلمانوں کا جائزہ لیں۔ بھائیو یہ بات کہنے میں بہت اچھی لگتی ہے کہ دنیا کا سب سے اچھا دین ہمارے پاس ہے، لیکن یہ کہتے ہوئے شاید ہماری زبانیں لڑکھڑا جائیں گی کہ ہم مسلم قوم اخلاق کے معاملے میں سب سے اچھے ہیں۔ ایسا نہیں کہ نہیں ہے، یقیناً آپ کے اندر بہت ساری اچھائیاں، لیکن وہ جو بات ہے کہ سب سے اچھے عقیدے والے سب سے اچھے اخلاق والے بھی ہونے چاہیے، یہ وہ سوال ہے جس کا جواب مجھ کو اور آپ کو اپنی عملی زندگی سے دینا ہے، ہم اور آپ کو اپنے نفس کا جائزہ لینا ہے۔ معاف کیجئے گا، آج ہم اور آپ میں سے بہت سارے حضرات نے یہ سمجھ لیا ہے عقیدے کا مطلب، توحید کا مطلب، اللہ کے نبی پر ایمان کا مطلب، آپ کی اتباع کا مطلب صرف اعلان ہے، اظہار ہے، صرف دعوے ہیں، صرف ہم اور آپ اپنے آپ کو بہتر ہونے کا یقین اپنے اندر رکھیں۔ اسلام کہتا ہے یہ سب رکھیں کہ یہ سچ ہے، یہ سچ ہے کہ ان الدین عند اللہ الاسلام، کہ اللہ کے پاس قابل قبول دین اسلام ہی ہے، اور اگر ہم مسلمان ہیں تو یقیناً یہ فضیلت حاصل ہے۔ لیکن اسلام یہ بھی کہتا ہے کہ اس اسلام کا اثر ہمیں ہمارے معاملات میں دکھانا چاہیے، ہمارے اخلاق میں ہم اور آپ کو دکھانا چاہیے۔ آج ہمارے اور آپ کے اخلاق، عادات و اطوار، ہمارے اور آپ کے روز مرہ کے معاملات اور اس کا ادب ہماری زندگی کے اندر اگر نہیں ہے تو ابھی بڑا لمبا سفر ہے جو مجھ کو اور آپ کو طے کرنا ہے۔ بھائیو یاد رکھو، اسلامی شریعت کی نظر میں اخلاق کا بڑا گہرا تعلق عقیدے سے ہے۔ ایک آدمی بد اخلاق ہوگا تو اس کا عقیدہ بھی اس سے متاثر ہوگا، یا ایسا کوئی معاملہ نہیں کہ عقیدہ مکمل سچا پکا ہے اخلاق بندے کے خراب ہیں، نہیں۔ اسلامی شریعت کی کچھ تعلیمات آج کے اس خطبے میں آپ حضرات کے سامنے رکھتا ہوں، آپ دیکھ لو کہ عقیدے اور اخلاق کا کتنا گہرا رشتہ ہے، اسلامی شریعت کی نظر میں اخلاق کتنے اچھے ہونے چاہیے۔ اپنی عادات و اطوار، اپنے معاملات، اپنے معمولات، انسان کا اپنا، ان سب چیزوں کو آدمی کو صاف کرنا ہے۔ آپ کی سوچ بہت اچھی ہونی چاہیے، آپ کی سوچ پاکیزہ ہونی چاہیے، آپ کی سوچ مثالی ہونی چاہیے، آپ کا باطن، آپ کا اندرون بہت ہی پاک ہونا چاہیے۔ ایسی پاکیزگی کہ جو پاکیزگی آپ کو خود ایک راحت، سکون، اطمینان کا احساس آپ کے دل کے اندر جگائے۔ آپ باہر تکلیف میں جیتے ہو لیکن آپ کے اندر کے اخلاق اتنے صاف شفاف، عادات و اطوار اتنے کہ آپ بالکل صاف ہوں۔ ایک مومن کبھی کسی انسان کی کسی نعمت کو دیکھ کر جلے گا نہیں، حسد کی آگ اس کے دل میں نہیں آئے گی، کبھی نہیں آئے گی۔ کسی کی بھی بھلائی، ترقی، مال، دولت، عزت، شہرت، مقام، مرتبہ، دنیا کی کوئی بھی چیز دیکھ کر اس کے دل کے اندر ذرا برابر جلن نہیں پیدا ہوگی، ذرا برابر بھی نہیں ہوگی۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس کا عقیدہ ہے کہ اللہ نے میرے نصیب میں نہیں لکھا ہے، اس کے نصیب میں لکھا ہے۔ مجھے نہ دے کر اللہ آزما رہا ہے، اسے دے کر اللہ تعالیٰ آزما رہا ہے، آزمائش میں وہ بھی ہے، میں بھی ہوں، میں کیوں جلوں اس سے۔ آپ کا عقیدہ اگر آپ کے نفس پر اثر انداز نہ ہو، آپ کے اندر حسد کی آپ کو بجھا نہ سکے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ نے ابھی اپنے عقیدے کو مکمل نہیں کیا ہے، وہ آپ کی اصلاح نہیں کر سکا ہے۔ آپ اگر اپنے ظاہر کو پاک و صاف نہیں رکھ سکتے، آپ اپنے عادات و اطوار میں پاکیزہ عادتوں کو نہیں اختیار کر سکتے، آپ کے معمولات کے اندر نہانے دھونے سے لے کر پاکی صفائی، ناخن، اپنے بال، اپنے منہ کی صفائی، اپنے بدن کی صفائی، اپنے پسینے کی بدبو، اپنے معاملات، یہ ساری چیزیں آپ نہیں کر سکتے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ابھی آپ نے ایمان کے کمال کو نہیں پایا ہے، عقیدے کا صحیح مطلب ابھی آپ کی سمجھ میں پوری طرح نہیں آیا ہے۔ اس لیے کہ نبی علیہ السلام نے کیا فرمایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا، الطہور شطر الایمان، پاکی صفائی تو آدھا ایمان ہے، اللہ کے نبی نے کہا۔ آپ یہ بات سمجھیں کہ ہمیں اپنے اخلاق سدھارنے پڑیں گے، عادات و اطوار سنبھالنے پڑیں گے۔ آج اگر مال کو لے کر میرے اور آپ کے نفس کے اندر بخیلی کا مزاج ہے، مال نکالتے ہوئے جان نکلتی ہے، کسی بندے کی طرف ہاتھ بڑھاتے ہوئے ہمارا ہاتھ کھنچ جاتا ہے، ہاتھ بندھے ہوئے ہمارے محسوس ہوتے ہیں، عقیدے کا اثر میرے اور آپ کے نفس پہ پورا نہیں ہوا، ہم ابھی اللہ کے بندے پورے نہ بن سکے، ابھی کہیں نہ کہیں مال و دولت کے غلام ہیں ہم اور آپ، یہ بخیلی اسلامی شریعت کی نظر میں ناپسندیدہ صفت ہے۔ عقیدے کا اثر یہ ہونا چاہیے، مال ہاتھ کا میل ہے، دینے والا دیتا ہے، میں اسراف نہیں کروں گا، لیکن مال روک کر بخیلی بھی نہیں کروں گا، میں دونوں کے درمیان میانہ روی کے ساتھ چلوں گا۔ یہ ایک مومن کا طرز عمل ہونا چاہیے، اس لیے کہ عقیدہ آپ کو ایسے سدھارتا ہے، سنوارتا ہے، آپ کو بناتا ہے۔ آپ زمانے جاہلیت کی طرح اگر حسب و نسب کے فخر میں جیتے ہیں، میرا خاندان ایسا ہے، میرا خاندان ویسا ہے،
अगर ये एहसास आपको उस खानदान की खूबियां अपनाने की तरफ लेकर जाता है, बड़ी खुशी की बात है। लेकिन अगर ये एहसास आपको सामने वाले की तहकीर, तजलील, उसकी बेइज्जती, उसकी तौहीन इस तरफ ले जाता है, आपने अपने अखलाक को नहीं सुधारा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ये जमाने जाहिलियत की वो आदतें जो मेरी उम्मत में बाकी रह गई, अल-फख्र बिल अहसाब, अपने खानदान कबीले पे बड़ा फख्र करता। आज कितने हम में से हम और आप हैं, हमारा खानदान हमारी पहचान है। किस लिए? इसलिए नहीं कि उनकी खूबियां अपनाएं, मेरे बाप में, मेरे दादा में, मेरे परदादा में, या मेरे खानदानी निस्बत जिनसे भी है, उनकी जो खूबियां थी उनको अपनाने के लिए हमारे पास खानदान का हवाला नहीं। और दूसरों को नीचा दिखाने, दूसरों की तौहीन करने या उनको दबाने या उनके सामने अपनी बर्तरी का इजहार करने, इसके लिए हमारे पास खानदान है। अखलाक पर हमारे अकीदे का असर अभी नहीं हुआ। आप एक एक मामला देखते जाएं, इंसान का अपने नफ्स के साथ जो मामला है, इंसान का अपने नफ्स के साथ जो भी मामला, इसमें अगर ये अकीदा असरअंदाज ना हो तो फिर इसका मतलब ये हुआ कि हमने अभी इस्लाम को कमा हक्कहू समझा नहीं है, इस्लाम को कमा हक्कहू हम और आपने अपनाया नहीं है। मैं तफसील में जाना नहीं चाहता कि इंसानी अखलाक में क्या क्या बातें आती हैं, सिर्फ इशारे में मैंने चंद बातें कही हैं। आप ये मसाइल बारहा सुनते हैं कि ये भी अखलाक हैं, अच्छे अखलाक हैं, बुरे अखलाक हैं। इस्लाम आपको ये कहता है कि अगर आप सबसे अच्छे अकीदे वाले हैं तो आपका सबसे अच्छा अकीदा हर बुरे अखलाक से आपको रोकना चाहिए, हर अच्छे अखलाक की तरफ आपको उभारना चाहिए। आज बेहयाई बड़ा आम मामला, बेहयाई बड़ा आम मामला, और आमतौर पर लोग समझते हैं बेहयाई का मामला खवातीन से मुताल्लिक है। नहीं, मर्दों के अंदर भी बेहयाई है। हया क्या है? हया हर अच्छे काम करने पर उभारती है, हर बुरे काम से करने पर रोकती। इंसान के दिल के अंदर एक झिझक होती है कि नहीं, ये मुझे नहीं करना चाहिए। अगर वो मर गई तो आपकी हया मर गई। और इस माने में अगर देखें, ये खवातीन का मामला नहीं, इंसानों का भी मामला है। एक सहाबी अपने भाई को नसीहत कर रहे थे, हया ऐसी चीज है, हया वैसी चीज है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुजर हुआ तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा सहाबी से? दाहू का लंबी चौड़ी नसीहत करने की जरूरत नहीं। फइन्नल हया मिनल ईमान, हया तो ईमान का हिस्सा है। मेरा और आपका अकीदा अगर मुझको और आपको बाहया ना बना सके तो इसका मतलब यह हुआ कि अभी इस अकीदे का असर मेरे और आपके अखलाक पे नहीं हो सका है। आप और मैं अगर जल्दबाजी करते हैं, मामलात के में समझते हैं कि हम ही सब कुछ कर ले जाएंगे, इस्लाम कहता है कि इंसान को बुर्दबार होना चाहिए, तहम्मुल मिजाजी होनी चाहिए। जल्दबाजी करना, गुस्से में कुछ भी कर जाना, ये हमारे अखलाक नहीं है। कितने ऐसे मसाइल हैं, खानदान बिखर गए इसलिए कि आदमी बड़ा गुस्से वाला है, आदमी गुस्से वाला है। तो सल्लल्लाहु अलैहि नबी ने कहा ना, गुस्सा तो सभी को आता है, कमाल ये कि तुम गुस्से पर काबू रखो। अगर मेरा और आपका ईमान और अकीदा मुझको और आपको अपने गुस्से पे काबू पाना नहीं सिखा सकता है तो अभी मेरा और आपका अकीदा पूरी तरीके से असरअंदाज नहीं हुआ। कितने घर बिखर गए महज ये कि या तो औरत गुस्से वाली या मर्द गुस्से वाला, और तलाक की नौबत आ गई, खुला की नौबत आ गई। आपकी और मेरा अकीदा मेरी और आपकी जबान पर काबू मुझको और आपको नहीं देता है, मेरे और आपकी जबान पर काबू नहीं देता है, तो इसका मतलब यह हुआ कि इस अकीदे का अभी पूरी तरह से मेरे और आप पे असर नहीं हुआ। सही अकीदा वो है जो इंसान को एक सही बोली बोलने वाला सिखाता है। सही और गलत बोलना, इनके दरमियान कई एतबार से फर्क होता है। और बोली में नरमी भी होना, खैरखाही भी होना, बोले तो आदमी के दिल पर असर हो, सामने वाले को अच्छा लगे, लोग कहें आप बोलते रहे कि आपकी बात अच्छी लगती है। अगर मेरा और आपका ईमान और अकीदा मेरी और आपकी जबान पर इस तरह असरअंदाज ना हो सके तो फिर हमने अभी अपने अकीदे का असर अपने अखलाक पर कबूल नहीं किया है। भाइयों, मैं वक्त को बात को लंबी नहीं करना चाहता, मैं आपके सामने सिर्फ इशारे के तौर पे बता रहा हूं कि मेरे और आपके आदत अतवार, मेरे और आपके अखलाक, मेरे और आपके जाती जो भी मसाइल हैं, इनमें इस्लाम का असर, इस्लामी तालीमात का असर नजर आना चाहिए। हर हैसियत से, हमारे जाहिर में भी, हमारे बातिन में भी, अंदरून में भी। बहुत सारे लोग कपड़े बड़े अच्छे पहनते हैं, अल्लाह की दी हुई नेमत है, कोई आयब नहीं, अल्लाह ने दिया है, बेहतर से बेहतर कपड़ा इस्तेमाल कीजिए, लेकिन जितना चमकदार उनका जाहिर है उनका बातिन उतना ही ज्यादा अंधेरों से भरा हुआ है। उनके दिल साफ नहीं, लोगों को माफ करने का जज्बा नहीं, लोगों के तई खैरखाही का जज्बा नहीं। अपने मामलात से दस्तबरदार होना, ईसार, कुर्बानी, इसका कोई इरादा नहीं, जज्बा नहीं।
ऐसे जाहिर का क्या फायदा जो चमकदार हो लेकिन अंदर अंधेरे हो। आपकी जाहिरी चमक दमक सामने वालों को अच्छी लगेगी, लेकिन आपकी जाहिरी चमक दमक से आपके दिल के अंधेरे तो दूर नहीं होते। इस्लामी शरीयत की इस हकीकत को हम और आप समझें। इस्लाम एक ऐसा पाकीज़ा अकीदा है, ईमान है, जो मेरे और आपके दिल में बिठा दिया जाता है तो फिर इंसान की पूरी शख्सियत संवर जाती है, पूरा एक इनकलाब आ जाता है, पूरी तब्दीली आ जाती है, इंसान पूरा का पूरा बदल जाता है। और यह तब्दीली असल में ईमान का कमाल है और यह आनी चाहिए। हाजीन गिरामी, कुरान सुन्नत के अंदर बहुत सारे ऐसे हवाले, तारीख व सीरत के अंदर बहुत सारी ऐसी बातें जो मुझको और आपको बतलाती है कि मेरे और आपके अकीदे का मेरे अखलाक से बड़ा गहरा रिश्ता है, या मेरे और आपके अखलाक का मेरे अकीदे और मेरे और आपके अकीदे से बड़ा गहरा रिश्ता है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अंदर यह हकीकत समझाई, कहा वलाकिन अल्लाह हब्बब इलैकुमुल ईमान व ज़य्यनहु फी कुलूबिकुम। अल्लाह ताला ने ईमान को आपके नजदीक महबूब बना दिया। ईमान वाला ईमान की हर बात से मोहब्बत करता है। वह जय्यन हो फी कुलूबिकुम, ईमान की हर बात को अपने दिल से वह अच्छा समझता है। वह कर रहा इलैकुमुल कुफ्र वल फुसूक वल इसयान, कुफ्र की, बेदीनी की और इसी तरीके से नाफरमानी की हर बात को नापसंदीदा बना दिया है। तबीयत इंसान की बदल जाती है, मिजाज आदमी का बदल जाता है। बहुत सारे लोग कहते हैं मैं क्या करूं, मेरी तबीयत ही ऐसी है, मैं क्या करूं, मेरा मिजाज ही ऐसा। इस्लाम कहता है तब्दीली तो यही है कि तुम्हें कुर्बान करना पड़ेगा। तबीयत की कुर्बानी दो, मिजाज की कुर्बानी दो, अपनी सोच की कुर्बानी दो कि तुम गुलाम हो, तुम अब्द हो, तुम्हें इबादत करनी है, तुम्हें अल्लाह की बंदगी और गुलामी करनी है। और गुलामी कैसी, यही कि ईमान और ईमान के मुतालिकात की हर चीज महबूब हो जाए, उसकी हर तालीम पसंदीदा हो जाए, और कुफर की, फिस्क व फुजूर की और नाफरमानी की, इसियान की हर एक बात आपके मेरे नजदीक नापसंदीदा हो जाए। इस्लाम कहता है यही तो असल में रुश्द है, अकल का कमाल है, समझदारी का आला मर्तबा है। उलाइका हुमुर राशिदून, अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अंदर बयान कर। हाजीन गिरामी, आप ये बात याद रखें, इस्लामी शरीयत मुझको और आपको बताती है कि सही अकीदा है, अच्छा अकीदा है, मुकम्मल अकीदा है, तो फिर उसका असर मेरे और आपके अखलाक में नजर आना ही चाहिए, आना ही चाहिए। और सही अकीदे ही से अखलाक का कमाल मुझको और आपको मिल सकता है। इस अकीदे और अखलाक के रिश्ते को समझाते हुए मैं आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने एक मरतबा यूं कहा, सही बुखारी की रिवायत है, एक साहब आया अल्लाह के हजरत आयशा से कुरान मजीद के मुतालिक एक सवाल पूछा, तो मैं आयशा ने उनको समझाते हुए कहा कि देखो कुरान मजीद में जो आयतें पहले पहल उतारी गईं वो आयतें वो थी जिनमें जन्नत और जहन्नम का तज़किरा था, अकीदे की बातें थी। जब लोगों के दिल के अंदर ये घर कर गया, ये अकीदा, ये ईमान जगह बना ले गया, तो फिर उनको कहा गया शराब छोड़ दो, जिना छोड़ दो, फुला छोड़ दो, ये सब बाद में कहा गया। मैं आयशा खुद कहती हैं अगर ये अकीदे की बातें, ये मुफस्सल सूरतें कुरान की जिसमें जन्नत और जहन्नम का तज़किरा है, ये बातें अगर उनके दिलो दिमाग ने ना बिठाई गई होती, पहले ना दी गई होती और उनसे कहा जाता शराब छोड़ दो तो कहते ला नदउल खमर, शराब नहीं छोड़ेंगे। उनसे कहा जाता जीना छोड़ दो तो कहते नहीं, हम जीना नहीं छोड़ सकते। क्या मतलब हुआ? मैं आयशा बताना चाहती हैं कि अल्लाह ताला ने नबी अलैहिस्सलाम के जरिए लोगों को एक सही अकीदा पहले दिया और उसका असर भी यूं दिया कि फिर शराब हराम होने का हुक्म आया, मुंह तक गए हुए प्याले लोगों ने फेंक दिए। जिना के हराम होने का हुक्म आया, लोगों ने उसे अपनी ईमान की अलामत बना ली कि जिना तो दूर, जिना के जो असबाब हैं उनके करीब भी हम नहीं फटक कर देखेंगे। ये अखलाक पर असर होगा अकीदे का। मैं आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा मुझको और आपको इस वाकये के जरिए समझाती हैं। आप देखो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक के बारे में किसी ने मैं आयशा से पूछा, हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से पूछा कि अल्लाह के नबी के अखलाक कैसे थे। मैं आयशा ने बहुत सादा लेकिन बड़ा ही मुकम्मल जवाब दिया, कहा कान खुलुकुहुल कुरान, पूछते क्या हो, जो कुरान है वही उनके अखलाक थे। वो ईमान का कमाल, अकीदे का कमाल जब होता है तो कुरान इंसान के किरदार में नजर आता है, और अकीदा मुकम्मल ना हो, कमजोर हो, कहीं खलल हो, तो फिर होता क्या है, होता यह है कि हम कहते हैं मुसलमान देखना हो तो मुझे देखो, इस्लाम देखना है तो कुरान और सुन्नत में देखो। माफ करें, आज हमारी यही सूरत हाल, हम ये कहते हैं कि अगर मुसलमान देखना है तो मुझे देख लो, मैं मुसलमान हूं, इसलिए कि कमी बेशी चलती है।
लेकिन इस्लाम, वाकई इस्लाम देखना है तो कुरान और सुन्नत में देखो। अल्लाह के नबी ने ऐसा तो दीन नहीं पेश किया था। इस्लाम ने यह कहा था कि आदमी यह कहे वकाल इन्नी मिनल मुस्लिमीन, अपने आप को पेश करे कि मैं मुसलमान हूं, मेरे अखलाक देखो मैं मुसलमान हूं। यह इस्लाम हम और आपको देखना चाहता है। कान खुलुकुहुल कुरान, अल्लाह के नबी का यही तो कमाल था, आपके किरदार की यही तो बुलंदी थी, यही तो आपका आला नमूना था कि जो कुरान में था वो आपकी जिंदगी में था, जो कुरान में था वो आपकी सुबह शाम में था, जो आपकी जबान पर था वो आपके मुआमलात में था, आपके अखलाक देखकर लोग इस्लाम कबूल कर लेते थे। ये आज मेरी और आपकी जिंदगी की जरूरत है। मेरे भाइयों, इस्लामी शरीयत में अखलाक की अहमियत और अकीदे से उसका ताल्लुक कितना मजबूत है, इसका अंदाजा लगाएं कि नमाज, रोजा, जकात, हज वगैरह ये तालीमात बाद में आई, काफी ताखीर से आई, लेकिन अल्लाह के नबी ने पहले पहल अकीदे की दावत दी। अकीदे के साथ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अखलाक की भी दावत दी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत के बाद अभी इब्तदाई जमाना था, अभी इब्तदाई जमाना था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में हजरत अबू दर गिफारी रजी अल्लाह तआला अन्हु को खबर मिली। हजरत अबू दर गिफारी मक्के से बाहर एक वादी के अंदर रहते थे अपने कबीले गिफार के साथ। उनको एक तवक्को थी शायद कोई नबी आएगा। जब सुना कि एक नबी, कोई शख्स आया है मक्का में जो कहता है मैं नबी हूं, तो अपने भाई को भेजा कि जरा जाओ जाके मक्का में देखो ये जो नया इंसान जिसके बारे में सुनते हैं वो क्या बताता है, किस बात की तबलीग करता है। सुभान अल्लाह, आप देखो सही बुखारी की रिवायत, सही बुखारी की रिवायत है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत का खुलासा बिल्कुल इब्तिदा में, मक्का के इब्तिदाई दौर में हजरत अबू दर गिफारी के भाई वापस लौट कर कहते हैं कि अबू दर रईतुहु यअमुरु बिमकारिमिल अखलाक, ए अबू दर मैंने तो बस यही देखा कि वह अच्छे अखलाक को अपनाने की तालीम देता है। सुभान अल्लाह, आज हमारे पास अकीदा सबसे अहम है लेकिन अखलाक सबसे अखीर में आते हैं, लेकिन अल्लाह के नबी की दावत में पहले दिन से अखलाक अकीदे के साथ चलते हैं, अखलाक अकीदे के साथ चलते हैं। इस मसले को आप समझ लें। हजरत अबू दर गिफारी के भाई ने अल्लाह के नबी की दावत सुनने के बाद जो खुलासा पेश किया था वो यही था, रईतुहु यअमुरु बिमकारिमिल अखलाक, अच्छे अखलाक की तालीम देते हुए मैंने देखा है। भाइयों, इस्लामी शरीयत मुझको और आपको जो सिखाती है वो क्या आपको पता है? मक्का से मुसलमान हिजरत करके हबशा चले गए, मक्के वालों को सब्र नहीं हुआ, दो लोगों को भेजा जाओ जाके वहां के बादशाह के पास शिकायत करो, और ये लोग भागे हुए लोगों को खींच कर वापस लेकर आओ ताकि सताए, मारे पीटे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा नजाशी के दरबार में बुलाए गए। उससे पहले ये दोनों पहुंचकर शिकायत कर चुके थे। नजाशी ने कहा तुम्हारे कहने पे तुम्हारे हवाले नहीं कर सकता, एक मर्तबा इनसे भी सुन लूं जिनके बारे में शिकायत की जा रही, ये क्या कहते हैं। हजरत जाफर इब्ने अबी तालिब रजी अल्लाह तआला अन्हु खड़े हुए और उन्होंने बताया कि हमारा मामला कुछ नहीं, इनसे हमारी कोई लड़ाई नहीं, कोई झगड़ा नहीं, हमारा इनसे कोई मामला नहीं, मसला यह है कि एक नबी आए हैं जिस नबी ने हमारी जिंदगी बदल दी है, हम पहले बुरे थे अब अच्छे हो गए, पहले लड़कियों को जिंदा दफन करते थे अब वो दफन करने से मना करता है, वो हम बड़े बद अखलाक थे अब वो अच्छे अखलाक इख्तियार करने का हुक्म देता है। हजरत जाफर बिन अबी तालिब रजी अल्लाह तआला अन्हु, जिनको जाफर तैयार कहते हैं, ये हजरत जाफर रजी अल्लाह तआला अन्हु अल्लाह के नबी के दीन का तारुफ नजाशी के दरबार में करवाते हैं, सारे के सारे अच्छे अखलाक की फहरिस्त गिनाते हैं, ये बताने के लिए कि इस्लामी शरीयत की नजर में अकीदा सिर्फ कोई एक नजरिया नहीं, कोई एक बात नहीं, कोई एक अच्छी बात नहीं, आदमी ने मान लिया और मुतमईन होकर बैठ गया। अकीदा वो है जो अच्छा है, सच्चा है, पक्का है, मजबूत है, लेकिन उसके साथ साथ मेरी और आपकी जिंदगी पर मुअस्सिर भी है, उसकी तासीर, उसका असर मेरे और आपके मामलात में नजर आना चाहिए। इस्लामी शरीयत की नजर में यह मामला बड़ा ही वाज़े और बड़ा ही साफ है। आप देखो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत फरमाते हैं, मुस्नद अहमद की रिवायत, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि, मुस्नद अहमद वगैरह दूसरी किताबों में भी अल्फाज के फर्क के साथ आई, अल्लाह के नबी ने कहा इन्नमा बुइस्तु लिउतम्मिमा मकारिमल अखलाक, मुझे भेजा ही इसलिए गया है कि मैं पाकीजा अखलाक की तकमील कर सकूं, अच्छे अखलाक को, दूसरी रिवायत में सालेह अल अखलाक, उम्दा अखलाक, अच्छे अखलाक को मैं मुकम्मल कर सकूं, इसी के लिए मुझे भेजा गया है। अल्लाह के नबी तौहीद लेकर आए, बुनियाद लेकर आए, लेकिन अल्लाह के नबी उस तौहीद को इस अखलाक से जोड़कर बताते हैं कि मेरे मकासिद में अखलाक की तकमील भी है। सुभान अल्लाह, हाजीन गिरामी, मैं बात आपको बताना चाहता हूं
कि अखलाक के मामले में हम और आपको तवज्जो देने की बड़ी शदीद ज़रूरत है। और ये बात आप याद रखें, बहुत साफ और सीधी बात आपके सामने ये है कि अच्छा अकीदा होगा तो अखलाक लाजिमन तब्दील होंगे, और अगर अखलाक मुतासिर हैं, उनमें खलल है, उसमें कमजोरी है, तो फिर वो बद अखलाकी आपके अकीदे तक, आपको आपके अकीदे की खराबी तक आपको लेकर जाएगी। ये दोनों आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए, एक दूसरे से मरबूत है, बड़ा गहरा रिश्ता है। आज एक मसला और आपके सामने साफ कर देता हूं। आमतौर पर एक बड़ा ही अहम मसला लोगों की तरफ से आता है, वो ये कि वो लोग मगरिब के ईसाइयों के और फुलां के लोगों के अखलाक देकर मुसलमानों को मिसाल देते हैं, कहते हैं कि हमने यहां मुसलमान देखे, वेस्टर्न कंट्रीज के अंदर हमने इस्लाम देखा है। क्या अकीदे के बगैर? उनका अकीदा तो गलत है, वो काफिर हैं, वो ईसाई क्रिश्चियन यहूदी सब गैर मुस्लिम हैं, इस्लाम की दौलत से महरूम है। क्या उनका अखलाक हमसे बेहतर हो सकता है? देखो, मैं आपके सामने इस मसले की वजाहत मुकम्मल कर देता हूं। याद रखें, अखलाक कई किस्म के होते हैं। कुछ फितरी अखलाक होते हैं, अल्लाह ने फितरी तौर पे इंसान के अंदर कुछ अखलाक रखे हैं, और कुछ अखलाक, कुछ अच्छी आदतें कसबी होती है जो इंसान को कमाने पड़ते हैं, खुद को बनाना पड़ता है, खुद को ढालना पड़ता है, संवारना पड़ता है। सच्चाई यह है कि बसा औकात एक मुसलमान की सही तरबियत ना हो, एक मुसलमान की सही तरबियत ना हो, तो यह मुमकिन है कि कोई गैर मुस्लिम अपने वो फितरी जो अखलाक हैं उनकी हिफाजत की वजह से एक मुसलमान के मुकाबले में बेहतर नजर आए। और आज दुनिया वाले यही देख रहे हैं, और इसी बुनियाद पे मिसाल देते हैं कि मगरिब के लोगों के अखलाक बड़े अच्छे हैं, उनका कल्चर बड़ा अच्छा है, उनकी तहजीब बड़ी निराली है, उनके अंदर बड़े ही वकार की बात नजर आती है, वगैरह वगैरह। लेकिन याद रखो मेरे भाइयों, जिस दिन आदमी इस्लामी अखलाक का पैकर बन जाएगा, वाकई मानों में इस्लामी तालीमात का पैकर बन जाएगा, ये काफिर अपने अखलाक पे रहते हुए भी फिर आपके अखलाक पे जरूर रश करेंगे। आज मुसलमान आपको उनके मुकाबले में कमतर या वो मुसलमान के मुकाबले में बेहतर इसलिए नजर आता है, इसलिए कि आज मुसलमान ने अपने अखलाक की इस्लाह की तरफ तवज्जो नहीं दी है, या नहीं दे रहे, या उनकी नजर में उनकी अहमियत घट कर रह गई। लेकिन जिस दिन अखलाक उनके सुधर जाएंगे, इस्लामी तालीमात के रंग में रंग लेंगे, वो अपने अखलाक पर बाकी रहते हुए भी एक मुसलमान के अखलाक पर रश करेंगे, और अगर उसको देखना चाहते हैं, मिसाल वाकई देखना चाहते हैं, तो इसी मगरबी दुनिया के लोगों ने जब सहाबा की सीरतें पढ़ी, जब सहाबा की सीरतों पर किताबें लिखी, तो खुलकर एतराफ किया कि इंसानी तारीख में इनसे बेहतर इंसानों की जमात कभी पैदा नहीं हुई। क्यों? इसलिए कि इस्लामी अखलाक इंसान को इस कदर बदल देते कि हर आदमी खैर का मंबा बन जाता है, खैर के उगने की जगह, उबलने की जगह यह खैर का मस्दर बन जाता है, कि इसकी तरफ से खैर ही खैर फैलता है, शर का खातिमा इसकी तरफ से होता है। हाजीने गिरामी, इसीलिए आज जरूरत इस बात की नहीं है कि मशरिक देखो मगरिब देखो, उनके अखलाक की मिसाल दो, इनके अखलाक की मिसाल दो, जरूरत इस बात की है कि इस हकीकत को समझो कि हमारा ईमान, हमारा अकीदा इतना प्यारा है कि अगर वाकई मानों में हम उसके असरात कबूल कर लें, मेरा और आपका अखलाक सुधर जाएगा, संवर जाएगा, और ऐसे संवर जाएगा कि फिर दुनिया के वही लोग जिनकी आज लोग मिसाल दिया करते हैं, कल वो लोग आपकी मिसाल देंगे, आपके अखलाक को नमूने के तौर पे दुनिया के सामने पेश करेंगे। हाजीने गिरामी, मुझे जो पैगाम देना था वो ये कि एक सही अकीदा मुझको और आपको सुधार सकता है, मेरे और आपके अखलाक को संवार सकता है। शर्त यह है कि हम और आप उस अकीदे को एक ऐसा अकीदा माने जिस अकीदा का हमारे रोजमर्रा के मुआमलात से ताल्लुक है। जिस दिन हम इस हकीकत को समझकर अपना लेंगे, हमारे अखलाक सुधर जाएंगे। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझे, आप सभी हजरात को, सभी बुजुर्गों को, सभी भाइयों को, जो कुछ हमने कहा सुना है, कहने और सुनने से ज्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला हम और आपको बाअखलाक मुसलमान बनाए। अल्लाह ताला हम और आपको जब तक दुनिया में रखे ईमान और इस्लाम पर कायम रखे, और जब अपने पास बुलाए तो ईमान की हालत में बुलाए। आमीन व आखिर दुआवाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।